ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਬੇਟਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੇ ਕੇ ਸਮਾਰਟ ਸਟੱਡੀ ਵਿੱਚ ਬੇਟਾ ਅੱਜ ਆਪਾਂ 8ਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦਾ ਟੌਪਿਕ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਚੈਪਟਰ 2 ਹੈ ਇੱਕ ਚੱਲ ਵਾਲੇ ਰੱਖੀ ਸਮੀਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਟਾ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਕੋ ਚਾਹਲੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਅਚਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਕੋ ਆ

ਦੇ ਸਾਈਨ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ ਬੇਟਾ ਆਪਣੇ ਕੋ ਸਮੀਕਰਨ ਬਣਦੀ ਹੈ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਚੱਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਵੇਰੀਏਬਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵੇਰੀਏਬਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬੇਟਾ ਅੱਖਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬੇਟਾ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਅਲਫਾਬੈਟਸ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਅਲਫਾਬੈਟਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਸਮਾਲ ਹੋਣ ਬੇਟਾ ਸਮਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕੈਪੀਟਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ

मिला के बेटा अपने को समीकरण बनती समी है व्यंजक भी कह कहने समीकरण भी कह इंग्लिश इक्वेशन कहने देखो बेटा एक चल की गल की रेखी समीकरण एक चल वाले रेखी समीकरण रेखी मीनस घात अंक एक चल वाले

जो भी अपने को अखर है उस एक हो गए बेटा तो उसका कारत अंक भी एक हो गए ठीक है बेटा हम देखो आपू सॉल्व कि लेने आप है पंच एक्स माइनस छ बराबर दो एक्स प्लस नौ देखो हम जो अपने को विकार बराबर है बेटा ये तीन देना है इस गल क्योंकि सारे ही क्वेश्चन इससे डिपेंड करते हैं बेटा कि अपने को बराबर तो जेकर इस साइड प्लस है तो बराबर तो दूसरी साइड जाके की बन जाएगा बेटा माइनस जे माइनस है बेटा तो वो की बन जाएगा प्लस जे डिवाइड है तो बराबर तो दूसरी साइड जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा जे, जे मल्टीप्लाई है बेटा तो बराबर तो दूसरी साइड जाके डिवाइड इस बेटा एक तो अपने को बराबर है बराबर तो आपने वैल्यूज इधर उधर लेके जाए एक है बेटा कि जेकर अपने को वैल्यूज़ माइनस दियाो उन्हों माइनस माइनस की होगा प्लस जे दोनों वैल्यूज प्लस दियाे तो प्लस मीनस आप कह सकते हैं जी सेम आसाइन ने तो प्लस ही आया है चाहे वह दोनों माइनस हो चाहे वह दोनों प्लस हो जे एक बेटा प्लस है एक माइनस है तो माइनस आएगा जे ये माइनस प्लेस भी हो सकती है पहली वैल्यू माइनस की रुचि प्लस की भी हो सकती है तब भी अपने को की आएगा माइनस आएगा माइनस माइनस वैल्यूजी जे दोनों वैल्यू माइनस नहीं तो देखो करना तो बेटा अपने प्लस ही है पर जो उसकी अपने निशानी उड़े लगा है भी प्लस लगेगा या माइनस लगेगा वह की आएगा बेटा माइनस आएगा हूँ देखो बेटा आपने की करना है? देखो एक्स आईड एक कर लेना है जो बिना एक्स वाली ने मतलब अलग अलग कर लेनिया ने तो हम देखो अपने को तो दो एक्स अपने को प्लस का है बेटा इस सैड बराबर तो जो तो दूसरी सैड आएगा तो प्लस आई वैल्यू की हो जाती है माइनस तो एक ही बन गया माइनस दो एक्स हम देखो इस साइड अपने को बिना एक्स वाली वैल्यू कि नौ हूँ देखो छे अपा ने बिना एक्सा यू बराबर तो दूसरी साइड लैके जाने तो ये माइनस वाली वैल्यू जी माइनस वाली वैल्यू है तो बराबर तो दूसरी साइड की बन जाएगा प्लस हम बेटा देखो ये अपने को एक्स वाली वैल्यू ए भी एक्स वाली, वाली है देखो सेम है चल अपने को मतलब वेरीएल सेम है तो इस दो घटा देंगे तो कि बन जाएगा तीन एक्स नौ आप दे जोड़ देंगे तो कि बन जाएगा पंद्रह मुल कि आ जाएगा बेटा पंद्रह बटा तीन एक्स का मुल आ जाएगा अपने को इस तरीके का बेटा आप दूसरा क्वेश्चन लेने देखो तीन एन माइनस बराबर चार एल प्लस दो माइनस देखो तीन एल माइनस पांच ये तो सेम वैल्यू है नहीं है जी बेटा हूँ ये दो वैल्यूज दतिया है हुई हैं एक ब्रैकेट तो बहर है एक ब्रैकेट के तो अंदर है, है। तो बेटा जी ब्रैकेट के बार वाली वैली है वैल्यू है बेटा वो ब्रैकेट के अंदर

जेकर प्लस होंगे ने प्लस कर दो जो माइनस होंगे ने माइनस कर दो ऐसे तरीके सेम चल वाली वैल्यूज भी जो प्लस होंगे ने प्लस करो बेटा जो माइनस होंगे ने तो वो माइनस कर सदन हम देखो यू एक वैल्यू प्लस दाइनस की है जो एक वैल्यू प्लस नहीं होगी एक माइनस नहीं होगा है बेटा माइनस तो इसको माइनस करा अठो छः कटा देंगे तो अपने को आएगा दो हम है कि अपने को वैल्यूजे साइन की आएगा साइन बेटा यह ध्यान रखना है कि दोनों वैल्यूज जी वैल्यू थोड़ी वीडी आ ग्रेटर है उसका सही दोनों इन्होंने ग्रेटर की है अठ अठ नई की है प्लस तो इतने की आ जाएगा अपने को प्लस हूँ आप बेटा देखो अपने को इस टर्म बन गई हम एल वाले बिना एल तो नहीं तो आपने एल वालिया वैल्यूज एक सैड कर लगनिया ने बिना एल वाली वैल्यू दूसरी सैड कर देंगे तो यह बेटा तीन एल चार एल अपने को प्लस का है प्लस दुस्म्ति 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 तो प्लस वाली वैल्यू बराबर तो दूसरी सैड जाके हो जाएगी माइनस दो देखो मुड़े वैल्यू अपने को माइनस दी है तब बराबर तो दूसरी साइड प्लस तो हम देखो बेटा चारों तीन एक वैल्यू अपने को प्लस दी, एक दी प्लस हो माइनस होना है माइनस तो माइनस कल दी आ गया एक हम देखो साइन देखा अपना भी साइन प्लस लिखना एक माइनस लिखना है चार अपने को वो वैल्यू इस मुझे माइनस है तो इसके अगे की लग जाएगा बेटा माइनस तो इतने आप एल बराबर आ जाएगा बटा माइनस एक जहाँ कह सकते हैं माइनस सत्त इस तरीके मैं तो आप तीसरा क्वेश्चन हल करा तीसरा क्वेश्चन है अपने को छे एक्स बराबर प्लस दस माइनस दो हम इस भी देखो बेटा छे एक्स अपने को छे एक्स लिख लेंगे एक वैल्यू ब्रैकेट तो बार है तो दो वैल्यूज अपने को ब्रैकेट के ब्रैकेट तो बार वाली वैल्यू ब्रैकट के अंदर मल्टीप्लाई करा पांच एक्स नाँच एक्स प्लस दस ना दस पाजा माइनस दो छे एक्स बराबर एक्स देखो ये बिना एक्स सारे वैल्यूज ने माइनस हो जाएगी जे एक वैल्यू प्लस है एक माइनस है तो की होगा माइनस पाँ के दो घटा देंगे तो कि आ जाएगा अड़ताली वी वैल्यू को की है प्लस तो इतने अड़ताली आएगा प्लस तो हम देखो बेटा एक्स वाली वैल्यूज एक सैड कर लो पांच एक्स प्लस द है प्लस वाली वैल्यू बराबर तो दूसरी साइड जाएगी तो माइनस हो जाएगी बराबर अड़ताली छो आप एक्स कर देंगे बेटा एक्स बराबर कि आ जाएगा ਅਰਤਾਂ ਲਈ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸੁਣਾ ਹਾਂਜੀ ਬੇਟਾ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਲਿਆ ਹੈ ਪ੍ਰੀਤ ਦੀ ਉਮਰ ਅਬਦੁੱਲ ਦੀ ਉਮਰ ਤੋਂ 6 ਸਾਲ ਵੱਧ ਹੈ 6 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੀਤ ਦੀ ਉਮਰ ਅਬਦੁੱਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦਾ 4 ਗੁਣਾ ਸੀ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਵਰਤਮਾਨ ਉਮਰ ਪਤਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ ਇਹਨਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਦੇਖੋ ਪ੍ਰੀਤ ਦੀ ਉਮਰ ਅਬਦੁੱਲ ਦੀ ਉਮਰ ਤੋਂ ਮਤਲਬ जीडीएस थे जिस तो जिस तो बद है उसन आपने एक्स लेना है मतलब आपने अब्दुल दी उम्र में एक्स साल ले लेना है बेटा तो देखो कि लिखा है प्रीत दी उम्र अब्दुल दी उम्र तो छे साल बद है मतलब अब्दुल दी उम्र जी अपने को बेटा एक्स है तो प्रीत दी उम्र कि होगी छे साल बद वहा है तो अभी प्लस छे होगा जे घट किया होंनस होगा घट माइनस प्लस एक्स प्लस छे हम देखो कि कहा छे साल पहला प्रीत की उम्र अब्दुल उम्र का चार गुना सी छ साल पहला क्या बेटा तो छ साल पहला अब्दुल की उम्र की होगी अब्दुल उम्र बेटा पहला एक्स है अपने को छ माइनस छीत की उम्र की होगी छे साल पहला देखो प्रीत दी की उम्र कि नहीं है अपने को माइनस छे, छे, छे कर देंगे हम देखो बेटा छे छे का प्रीत छीतर की है इसने क्या। कि छे साल पहला प्रीत की उम्र अब्दुल उम्र का चार गुना मतलब किसकी उम्र का चार गुनाल उम्र मतलब अब्दुल की उम्र में चार की कर देना है गुणा

अपने समीकरण समीकरण समी करन करना, करना है, है ना करना है एक्स बराबर चार एक्स ना करें चार एक्स माइनस चार छे ना करा छौबी हूँ आपने दूजे स्टेप से की करते बेटा जो एक्स आया वैल्यू थी वेरीएबल वाली वैल्यू एक सैड कर लेंगे तो आ गया अपने एक्स चार बराबर तो दूसरी सैड लगी प्लस का चार है तो यह हो जाएगा माइनस बराबर माइनस चौबीस आ गया बेटा तीन एक्स जो एक्स देना कुछ नहीं है तो आपने किना लगा है एक हम देखो बेटा चार नक्स ना अपने <coughs> एक लगा लेना है चार एक कट दूंगी तो कि आजगा तीन एक्स बराबर

देखो कि एक्स प्लस छ मतलब अठ प्लस होगी साल क्वेश्चन देखो बारह साल बाद मैं अपनी चार साल पहला उम्र का तीन गुणा होव मेरी वर्तमान उम्र पता करो तो बेटा जो चीज आपने पता करनी है उसमें अपने मनना है मन लो मेरी वर्तमान उम्र जरूरी नहीं है बेटा अपने एक्स ही लैनी है वाई भी ले सकते हैं मतलब अपने कोई ना कोई अक्षर लेना है ये तो लैके जै तक आप भी अक्षर ले सकते हो बेटा जरूरी नहीं है कि अपने एक्स ही मनना है तो चलो आपू वाई मानते हैं मान लो मेरी वर्तमान उम्र कि वाई बारह साल बाद गल की है बारह साल बाद जल बेटा बाद है तो आपने की करना है प्लस कर देना है बारह चार साल पहला उम्र भी पता करो देखो चार साल पहला उम्र चार साल पहला की नहीं होगी वाई माइनस चार जो पहला क्या है बेटा उदो माइनस करना है जो बाद क्या है प्लस करना है हम देखो अपने वर्तमान उम्र भी ले ली बारह साल बाद वाली उम्र भी लैली तो चार साल पहला वाली उम्र भी ले ली हम देखो इसने की क्या कि बारह साल बाद बारह साल बाद वाली उमर अपने को ये वाली है मैं अपनी चार साल पहला वाली उम्र चार साल पहला वाली उम्र अपने को है इस दा तीन गुणा हो जा मतलब इसन की करांगा करांगे आप तीन गुणा

बार तीनों एक बेटा आप देखो प्लस माइनस माइनस होंगे देखो कि माइनस चौबीस बेटा दो माइनस दो करा तो हम इस माइनस न माइनस कर देंगे इस दें तो अपने को बारह आ जाएगा तो वाई बराबर अपने को बारह आया वाई की सी अपनी वर्तमान मैं तार थे कि वर्तमान नंबर बराबर कि बारह सौ बेटा अपना आंसर है हाँ जी बेटा जो थोड़े कमेंट होंगे ने जो थोड़े डाउट्स ने बेटा वो कमेंट बॉक्स के बेटा जेकर वीडियो वजी लगी तो वीडियो नो लाइक करना शेयर करना चैनल्राइब करना थैंक यू